गाइस वेलकम बैक टू अंदर न्यू व्लॉग। तो भाई कहते हैं आप सब प्यार ठीक ही होंगे। ये तो गाइस खाना है अभी। तो ये हमारे पास है रोटी एंड दिस वन मेरी फेवरेट जो मैंने आपको कल बताया था, जो कल बनी थी। अभी जो है इसको थोड़ा सा इस साइड कर देते हैं एंड दिस वन एक सेकेंड रोटी टूट नहीं रही ना सर। ये लिया हमने थोड़ा सा सालन बोल रहा हूँ। चीज़ बढ़िया खाना खाता हूँ, फिर मिलता हूँ आप लोगों से। सो गाइस तो अभी मैं खाना खा चुका हूँ। तो गाइस अभी जब मैं बैठा हुआ था तो भाई आप सोच रहे हो इतनी देर से व्लॉग टाइम मतलब ज़्यादा हो गया था। और टाइम तो लगता है ना यार, मतलब सुबह स्कूल जाओ, स्कूल से आओ, फिर खाना खाओ, फिर सो जाओ, मतलब नाश्ता करो, फिर सो जाओ, सो के साथ उठते ही व्लॉग शुरू करो, फिर एडिटिंग भी करनी होती है, फिर ट्यूशन भी जाना होता है। फिर मदरसा तो मैं जाता नहीं क्योंकि मेरा कुरान ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है। फिर भी मैं पढ़ता हूँ रात के टाइम पे, शाम के टाइम पे। फिर ऐसे जो तो गलत है ना यार, फिर ऐसे तो चलता रहेगा। लेकिन हम लोग जो है व्लॉग डालते रहेंगे। फिर भी मैं डेली व्लॉगर नहीं हूँ, फिर भी मैं डेली व्लॉग्स डालता हूँ। मैं व्लॉग्स डालता हूँ डेली, लेकिन मैं डेली व्लॉगर इतना परफेक्ट नहीं हूँ। मुझे एक दिन लग जाता है तकरीबन डेली व्लॉग में, इतना नहीं डालता। और फिलहाल जो है ना मेरे पास जितने भी अभी काम हैं और एडिटिंग करनी पड़ती है, तो मीम्स लगानी पड़ती हैं, थंबनेल अभी क्या नाम है, मेरा चैनल वेरीफाई नहीं हुआ है। वेरीफाई हो जाता है तो मैं परसों तक जो है चैनल मतलब थंबनेल भी लगना शुरू हो जाएंगे। मतलब जिस हिसाब से लगता है उस हिसाब से थंबनेल लगना भी शुरू हो जाएंगे और हमारी वीडियो पे थंबनेल भी हो जाएंगे, लगना शुरू हो जाएंगे। अभी फ़िलहाल जो है हमें जाना है किस काम से नीचे, पॉज करके वीडियो और नीचे चलते हैं भागते और देखते क्या काम है हमें। तो गाइस ये वही घड़ी है जो मैंने अपनी सिस्टर को दी थी। ये वही घड़ी है गाइस जो मैंने अपनी सिस्टर को दी थी। ले ली भाई, वापस ले ली यार। ये देखो भाई, तुम लोग समझ रहे हो नकली है। ये देखो अभी देख रहा हूँ, ऑन होगी। देखते रहो। अभी देखना बस, तुम रुको 2 मिनट रुको तुम बस, अभी ऑन हो, अभी हो जा। ये देखो भाई ऑन हुई, अच्छी है भाई, अच्छी क्वालिटी की है। ये देखो भाई, चार्ज नहीं है ना तो भाई मैं झूठ नहीं बोलता, ये मैं बात बता रहा हूँ कि भाई मेरे पास है। अल्ट्रा भी है, वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। अभी फिलहाल जो है मुझे किसी काम से नीचे जाना था यार, मैं कहाँ घड़ी उठा के मैं काम करने लग गया। अभी जो है फिलहाल मैं नीचे जाता हूँ, जो काम है वो मतलब छत पे जाना है, छत पे ऊपर जाना था, नीचे जाना था। ओ सॉरी, ऊपर नीचे दिमाग में बैठ गया। नीचे 3 दिन से 2 दिन से जाते नीचे व्लॉग बन रहा है, तो नीचे मुझसे निकल रहा है। तो चले ऊपर जाते हैं अभी। चलो जी, चलो एक सेकेंड। गाइस अभी वीडियो में ब्लू नजर आया, ठीक है। ओहो कैसे मॉन्स्टर ट्रक है ये, शायद से ऊपर से आया। मेरी पप्पा के घर से नहीं आई, वो सामने एक घर है शायद से, उधर से। देखा गाइस भाई मॉन्स्टर ट्रक। गाइस ये मुझे यकीन नहीं आ रहा है, छोटा सा मिनी मॉन्स्टर ट्रक है। गाइस मैं अभी आपको इसको चला के दिखाता हूँ। गाइस ऐसे हो रहा है ना, बड़ा प्यारा लग रहा है। तो फिलहाल गाइस बहुत अच्छा, अभी फिलहाल छोटा व्लॉग इसलिए बनाया, मुझे ट्यूशन भी जाना है। अभी टाइम आप लोग खुद देखो यार कितना ज़्यादा हो रहा है, ट्यूशन भी जाना होता है। बैकग्राउंड का इग्नोर करना फिलहाल, तो यार ट्यूशन भी जाना होता है यार, प्रयास करो। ओके बाय, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी और कंटेंट के साथ। बल्कि एक सेकेंड, ट्रक है, मजाक कर रहा हूँ, मेरे ही है ये, मैंने रखा था। आज मैंने आप लोगों के साथ प्रैंक कर दिया। तो गाइस वीडियो को करता हूँ यहीं पे एंड। ओके अल्लाह हाफिज़, मिलता हूँ किसी नेक्स्ट कंटेंट के साथ। अल्लाह हाफिज़।